हेलो दोस्तों, कैसे हो आप। अभिषेक इन्फोटेक में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, जब हम कंप्यूटर में टाइपिंग कर रहे होते हैं तो हमें कभी-कभी वर्ड में मिस्टेक्स हो जाते हैं। ऐसे में ज्यादातर लोग बैकस्पेस कीज का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि आप उस गलत हुए पूरे वर्ड को एक बार में ही हटा सकते हो। इसके लिए आप कंट्रोल प्लस बैकस्पेस कीज का इस्तेमाल करके पूरे वर्ड को हटा सकते हो। जब आपको किसी टाइप हुए वर्ड को हटाना हो तो आप कर्सर पॉइंटर को उस टाइप हुए वर्ड के बाद में ले जाएं और कंट्रोल प्लस बैकस्पेस कीज को एक साथ प्रेस करें। इसके बाद आपका वो वर्ड रिमूव हो जाएगा। दोस्तों, टाइपिंग करते समय कर्सर पॉइंटर को मैन्युअल रूप से मूव करना एक अच्छा तरीका है, जिससे आप अपने काम को जरूरत से ज्यादा समय तक कर सकते हैं। अपने टाइपिंग स्पीड को और तेज करने के लिए यहाँ शॉर्टकट की का इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ आप कर्सर पॉइंटर को वर्ड के आगे या पीछे करने के लिए कंट्रोल की के साथ एरो की का इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आप कर्सर पॉइंटर को वर्ड के पहले करना चाहते हो तो आप कंट्रोल प्लस लेफ्ट एरो की का इस्तेमाल कर सकते हो और वर्ड के बाद करने के लिए कंट्रोल प्लस राइट एरो की का इस्तेमाल कर सकते हो। इसके अलावा अगर आप शिफ्ट प्लस एरो की का इस्तेमाल करते हो तो आप वर्ड और लाइंस को सिलेक्ट कर सकते हो। इन सबको आप मैक ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए करना चाहते हो तो आप कमांड प्लस एरो कीज का इस्तेमाल कर सकते हो। दोस्तों, अगर आप टाइपिंग के साथ इमोजी को यूज करना पसंद करते हो तो आपके लिए ये काफी खुशी की बात हो सकती है, क्योंकि आप कंप्यूटर में भी मोबाइल फोन की तरह इमोजी को यूज कर सकते हो। विंडोज में इमोजी को यूज करने के लिए विंडो की के साथ डॉट पीरियड की का इस्तेमाल कर सकते हो। मैक ऑपरेटिंग सिस्टम में इमोजी को यूज करने के लिए कमांड प्लस कंट्रोल प्लस स्पेस बार का इस्तेमाल कर सकते हो। इमोजी के लिए इन शॉर्टकट कीज का इस्तेमाल करके आप टाइपिंग में सभी तरह की इमोजी और सिंबल्स का उपयोग कर सकते हो। दोस्तों, विंडोज के स्टार्ट में कैरेक्टर में आप टाइप करके सर्च करते हो तो आपको सारे कैरेक्टर सिंबल्स और आस्की वैल्यूज मिल जाते हैं। इन सिंबल्स या आस्की कोड वैल्यूज को आप अल्ट की और नंबर पैड के साथ यूज कर सकते हो। इसके लिए आपको अल्ट की के साथ कोई भी नंबर की को प्रेस करना होगा। आप टाइप करते समय अल्ट की के साथ कीबोर्ड के नंबर पैड में 1 से लेकर 255 तक कोई भी नंबर को प्रेस करके कैरेक्टर सिंबल या आस्की कोड वैल्यूज को टाइप कर सकते हो। जैसे कि अगर आप डॉलर सिंबल को टाइप करना चाहते हो तो इसके लिए अल्ट प्लस 36 प्रेस करने पर डॉलर टाइप हो जाता है। यहाँ आप एक बात का ध्यान रखें कि आप किसी भी नंबर को कीबोर्ड के नंबर पैड वाले सेक्शन में ही टाइप कर सकते हो। दोस्तों, विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो जब आप किसी सोर्स से टेक्स्ट को कॉपी करते हो तो आमतौर पर प्रोग्राम के माध्यम से कोई भी फॉर्मेट को टेक्स्ट में शामिल कर देता है और कॉपी हुए टेक्स्ट को कहीं भी पेस्ट करने के लिए कंट्रोल प्लस वी कीज का इस्तेमाल करते हैं। और जब हम कॉपी हुए टेक्स्ट को कहीं पेस्ट करते हैं तो वह इसे उसी फॉर्मेट में पेस्ट करता है जिस फॉर्मेट में प्रोग्राम के माध्यम से टेक्स्ट फॉर्मेट को शामिल किया गया हो। अगर आप उस टेक्स्ट को प्लेन टेक्स्ट के रूप में कहीं भी पेस्ट करना चाहते हो तो आप कंट्रोल प्लस वी कीज के बजाय कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस वी कीज का इस्तेमाल कर सकते हो। इसके इस्तेमाल से प्रोग्राम अनफॉर्मेटेड रूप में टेक्स्ट को पेस्ट करता है। इसे आप मैक ऑपरेटिंग सिस्टम में कमांड प्लस शिफ्ट प्लस वी कीज का इस्तेमाल करके कर सकते हो। दोस्तों, यहाँ एक बात का ध्यान रखें कि ये शॉर्टकट कमांड कीज सभी जगह पर इस्तेमाल होते हैं, लेकिन कुछ जगहों पर ये प्लेन टेक्स्ट के रूप में काम नहीं करता है, जैसे कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड या फिर आउटलुक। इनका इस्तेमाल आप नोटपैड में आसानी से कर सकते हो। दोस्तों, अगर आपने कभी कंप्यूटर में राइटिंग का काम किया है तो आपने कॉपी और पेस्ट करने का काम भी जरूर किया होगा। जब हम कंप्यूटर में कुछ कॉपी या कट करते हैं तो क्लिपबोर्ड में सेव होता है और इसे क्लिपबोर्ड मैनेजर भी कहा जाता है। लेकिन हम जो कुछ भी कॉपी या कट करते हैं तो वो हमें दिखाई नहीं देता है, क्योंकि क्लिपबोर्ड मैनेजर कंप्यूटर में इंटरनली वर्क करता है। अगर हम क्लिपबोर्ड को देख पाए तो हम अपने राइटिंग एक्सपीरियंस को और भी बेहतर कर सकते हैं। यहाँ आपको यह फीचर मिल जाती है। अगर आप विंडोज में क्लिप और मैक ऑपरेटिंग सिस्टम में फ्लाईकट सॉफ्टवेयर ऐप का इस्तेमाल करते हो तो आसानी से अपने कॉपी या कट हुए टेक्स्ट को मैनेज कर सकते हो। यहाँ आपको अपने कॉपी या कट हुए टेक्स्ट को देखने और उसे एडिट करने को मिल जाता है। तो दोस्तों, ये थी वो जानकारी। अब आप हमें बताइए कि वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें। वीडियो से रिलेटेड आपका कोई सवाल हो तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आप हमारे नए विजिटर हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। और अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हो तो हमारे पेज को लाइक जरूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।